एवरीवन, दिस इज अर्पिता नाथ एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। वेल, ऑनलाइन शॉपिंग तो हम सब आजकल करने लगे हैं और बहुत ही अच्छा होता है ऑनलाइन शॉपिंग करना। घर बैठो और कुछ भी ऑनलाइन देखो और वो चीज आ जाता है। हाँ, थोड़ा टाइम जरूर लगता है उस चीज को आने में, लेकिन कम से कम हम लोगों को धूप में बाहर जाकर मेहनत तो नहीं करनी पड़ती है ना। लेकिन कभी कभार ऑनलाइन शॉपिंग अच्छा भी होता है और कभी कभार कुछ खराब भी होता है। कुछ चीजें अच्छी आ जाती है और कुछ चीजें मतलब प्रोडक्ट खराब भी रहता है। तो आज का जो वीडियो है, जो ब्लॉग मैं बना रही हूँ, वो उसी से रिलेटेड होगा। मैं भी बहुत सी चीजें ऑनलाइन मंगवाती रहती हूँ, तो अब से मैं कुछ भी अगर ऑनलाइन मंगवाऊंगी तो मैं वो उसका ब्लॉग बनाऊंगी और आपको दिखाऊंगी और मैं आपको बताऊंगी कि जो मैंने प्रोडक्ट मंगवाया है वो ठीक है कि नहीं है। मैं मतलब एक तरह से मैं उसका रिव्यू आपको बताऊंगी और मेरे ख्याल से जो मैं रिव्यू बताऊंगी वो आपको हेल्प करेगा अगर इन फ्यूचर आप भी वही चीजें मंगवाते हैं ऑनलाइन। तो फिर देखिए, मैं कैमरा जो है नीचे कर देती हूँ। हाँ, मैंने आज ऑनलाइन ये पैकेट मंगवाया है। इस पैकेट के अंदर क्या है मैं आपको बताती हूँ। आजकल ट्रैवल लगेज ऑर्गेनाइजर बहुत ही ज्यादा मतलब मार्केट में चला है। इसमें क्या, ये पहले मैं आपको खोलकर दिखा देती हूँ क्या चीज होता है। ये एक्चुअली ये पार्सल मैंने 3 दिन पहले ऑर्डर किया था, तो ये आज मेरे पास आया है और ये इसका बिल है। बिल हमें हमेशा संभाल कर रखना चाहिए, क्योंकि अगर इनकेस हमें कोई चीज अगर हमने ऑनलाइन मंगवाई है और हमें उसको वापस करना होता है, तब ये बिल बहुत ही हेल्पफुल होता है। ये है ये पैकेट, देखने में तो बहुत ही अच्छा लग रहा है। ये जब हम कोई चीज पैक करते हैं तो पॉलिथीन में सामान को रख कर पैक करो, मतलब क्या पैक नॉर्मली किया जाता है, तो उसी से रिलेटेड ये आया है आजकल मार्केट में। जब मैंने ये मोबाइल में देखा था तब तो मुझे बहुत अच्छा लगा, मुझे लगा ये बहुत ही बड़ा होगा। लेकिन अभी जब मैं ये खोल रही हूँ तो ये मुझे थोड़ा अजीब लग रहा है, बहुत छोटा लग रहा है। ये देखिए, कलर बहुत अच्छा है, प्लास्टिक बहुत अच्छा है, लेकिन ये तो बहुत ही छोटा है। जब मैंने इसको ऑर्डर किया था तो मुझे लगा था ये बहुत ही बड़ा होगा। इसमें ऑलमोस्ट 8-10 कपड़े तो आ ही जाएंगे और उस कपड़ों को बंद करके पैक कर दो तो मतलब एक तरीके से वो एक ग्रुप बन जाएगा। मीन्स एक लगेज में, जैसे एक लगेज में हमें 3 लोगों के कपड़े पैक करने होते हैं, पापा के, मम्मी के, बच्चे के, तो ये पापा का बन जाएगा, ये मम्मी का हो जाएगा, ये बच्चे का हो जाएगा। लेकिन अब तो लग रहा है ये तीनों ही बच्चे के होंगे, ना पापा का सामान आ पाएगा ना मम्मी का आ पाएगा, तीनों ही बच्चे के आ पाएंगे। ये तो बहुत ही छोटा है। बच्चों के कपड़े क्योंकि छोटे होते हैं वो तो उसमें आ जाएगी, टी शर्ट वगैरह, पैंट वगैरह कुछ भी। लेकिन अगर मैं आपको एग्जांपल्स देकर बताती हूँ, 1 मिनट। ये अगर सपोज मैंने इसमें पापा की शर्ट्स रखी, हाँ, जैसा कि जब मैंने ये अमेजोन में जब मैंने ये ऑर्डर किया था तो उसमें भी ये दिखाया गया था उन्होंने। तो इसमें 1, 2, 3 और 4 शर्टें आ गई है, 5 भी आ जाएगी। लेकिन अगर मुझे इसमें ये पैंट भी रखना हो, हाँ आ जाएगा, चलो ठीक है, एक बंदे के लिए तो चलो ये ठीक है, अच्छा है। ये ऑर्गेनाइज हो गया। मैंने इसको पैक करके मैं इसको लगेज बैग में रख दूंगी। लेकिन अगर ये जो है इसमें अगर मैं अपने सलवार कमीज रखना चाहूँ या फिर कुछ भी रखना चाहूँ तो ये नहीं आ पाएगा, ये बहुत छोटा है। और ये वाला तो और छोटा है, बच्चे का कपड़ा आ जाएगा लेकिन मेरा नहीं आ पाएगा। इसमें मान लीजिए मैंने इसमें अंडरगारमेंट्स वगैरह रख दिए। ये शू बैग है, शू बैग अच्छा है, इसमें 1 जूते आ जाएंगे। ये ट्रैवल वगैरह रखने के लिए है, ये भी अच्छा है। ये एक्स्ट्रा पाउच दिया है अगर कुछ रखना हो तो ठीक है। अगर देखा जाए तो ये ऑर्गेनाइजर जो बैग बनाया गया है बहुत ही अच्छा बनाया गया है। लेकिन मुझे ये, अगर किसी को ये चाहिए होगा तो उनको 2 सेट ऑर्डर करना होगा, क्योंकि एक सेट में तो पापा के कपड़े आ रहे हैं और एक में बच्चे के आ रहे हैं, तो मम्मी के रखने के लिए कोई जगह नहीं होगी। तो अगर हम चाहे तो पॉलिथीन में भी रख सकते हैं मम्मी की साड़ियाँ या फिर सलवार कमीज हो। लेकिन अगर चाहे तो एक और सेट ऑर्डर कर दे, ठीक है। ये अगर मुझे नंबर देना हो इसको तो मैं नंबर दूंगी इनको 5 में से मैं इसको 3.5 दूंगी, या 3.5 नंबर दूंगी मैं इसको। ठीक है, अच्छा है। प्लास्टिक की क्वालिटी भी अच्छी है, देखिए बढ़िया है। 1 मिनट, बच्चे के कपड़े भी इसमें ऐड करके देखती हूँ।
ये मेरे बच्चे के कपड़े, ये आ गया, ये आ गया, उनके बच्चे की जीन्स वगैरह। हाँ ठीक है, ये अच्छा है, ये बहुत ही अच्छा है। ये 3D में मुझे मेरे ख्याल से, हाँ 3.5 ठीक है, इनफ है। ये पापा का लगेज बन गया, ये बच्चे का लगेज बन गया। मम्मी के लगेज रखने की जगह नहीं है तो कोई बात नहीं, मम्मी पॉलिथीन में रख लेगी। और इन दोनों बैग्स को एज इट इज, वो जो बड़ा जो लगेज का बैग जो आता है या फिर कोई भी जो ट्रैवल बैग आता है उस बैग में रख दीजिए। और फिर बहुत ही अच्छा देखने में लग रहा है, देखिए है ना कितना अच्छा सोबर लग रहा है। अगर मतलब कोई मिक्सअप होने की कोई मतलब पॉसिबिलिटी नहीं है। कभी कभार कुछ ऐसा होता है कि ट्रैवल बैग में अगर एक साथ 3 लोगों के कपड़े अगर मतलब भर दिए जाए तो मिल जाता है। हमारे पापा के कपड़े बच्चे में मिक्सअप हो जाते हैं, मम्मी के कपड़े उसमें मिक्सअप हो जाते हैं, तो मतलब इस टाइप की कोई पॉसिबिलिटी नहीं है। हाँ ये अच्छा है ये, और आप इसको इस टाइप में भी मतलब कैरी कर सकते हैं। ये हैंडल भी दिया हुआ है। ये अगर बच्चे के अगर 2-3 जूते रखने हो तो रख दीजिए, बढ़िया है। अगर बच्चे की बनियान वगैरह या पापा की बनियान वगैरह इसमें रखनी हो, ठीक है, बढ़िया अच्छा है ये। इसमें एक और बच्चे का कपड़ा आ जाएगा, ठीक है। 2 लोगों के अकॉर्डिंग अगर मैं कहूँ तो ये लगेज, ये जो ट्रैवल क्या नाम दिया गया है इसको मैं बताती हूँ। इनको कहते हैं ट्रैवल लगेज ऑर्गेनाइजर। देखिए ये अमेजोन में है, ये दिख रहा होगा आपको, 1 मिनट, ये देखिए, मैं लिंक दे दूंगी। अगर आप लोग भी इस टाइप की शॉपिंग करना चाहते हैं और जब हम ट्रैवल के लिए जाते हैं और सामान अगर आपको अच्छे से ऑर्गेनाइज करना हो तो मेरे ख्याल से ये बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट है। ये प्लास्टिक की क्वालिटी बहुत ही अच्छी है, बहुत लोकल प्लास्टिक जैसी नहीं है। चेन देखिए कितना बढ़िया दिया हुआ है। लेकिन क्यों मैंने इसको 3.5 नंबर इसलिए दिया है क्योंकि इसमें सब लोगों के कपड़े नहीं आ पाएंगे, 2 लोगों के लिए ये इनफ है, ठीक है, कोई बात नहीं। उसका रेट है 799 रुपीज। एक्चुअल में उसका ये डिस्काउंटेड है, ये एक्चुअल रेट है 1399 रुपीज, यानी 1399 रुपए का है, लेकिन इस डिस्काउंट में मुझे मिला है 799 रुपीज में। तो ये मुझे बहुत बढ़िया लगा। हाँ देखिए कितना अच्छा लग रहा है, बहुत अच्छा है ये। हाँ तो मुझे ये ट्रैवल लगेज ऑर्गेनाइजर जो बैग है मुझे बहुत ही अच्छा लगा है, बहुत अच्छा लगा। लेकिन फिर भी मैं उसको 3.5 नंबर दूंगी क्योंकि ये 2 लोगों के कपड़ों के अकॉर्डिंग बहुत ही बढ़िया है, लेकिन 3 लोगों के कपड़े इसमें नहीं आ पाएंगे। जूते रख लीजिए या फिर बनियान वगैरह जो भी छोटे मोटे कपड़े होते हैं वो भी रखने के लिए बहुत अच्छा है, देखने में अच्छा लग रहा है। एक बार मैंने सोचा था कि मैं इसको रिटर्न कर देती हूँ क्योंकि ऑनलाइन शॉपिंग में ये बहुत ही अच्छा फायदेमंद होता है कि अगर आप लोगों को कोई चीज अच्छी ना लगी हो तो आप रिटर्न कर दे। लेकिन एक बात ध्यान रखिए कि अगर आप कभी भी ऑनलाइन शॉपिंग करें तो रिप्लेसमेंट वाला कोई भी सामान ना ले, क्योंकि बहुत सी चीजें ऐसी होती है जब हम वो चीजें लाते हैं ऑनलाइन में तो वो देखने में हमें अच्छी नहीं लगती है और हम नहीं चाहते कि ये चीज हमारे पास हो, तब हम वो चीज रिटर्न नहीं कर पाते हैं क्योंकि उसमें रिप्लेसमेंट की पॉलिसी दी होती है और वही चीज अलग रंग में या फिर दूसरे कलर में दोबारा हमारे पास रिप्लेसमेंट के रूप में वापस आ जाता है। तो हमेशा अगर आप ऑनलाइन शॉपिंग करें तो आप पॉलिसी जो होती है वो हमेशा पढ़ लें और पॉलिसी में रिटर्न का लिखा होना चाहिए कि हाँ रिटर्न अवेलेबल है, तभी आप वो चीज मतलब ऑनलाइन शॉपिंग करें। और क्योंकि मैंने सोचा था ये मैं रिटर्न कर दूंगी, लेकिन ये मुझे बहुत अच्छा लगा है। देखिए इतना अच्छा लग रहा है ना, पापा के कपड़े इसमें आ गए, बच्चे किसमें आ गए। और आज का ब्लॉग मैं यहीं पर एंड करती हूँ, बाय बाय।